अगर आप उड़ीसा से हो और कुछ खट्टा, मीठा, तीखा सा खाने का मन हो तो आप ये डेफ़िनेटली ट्राई कर सकते हो। ये एक ओडिशा का जाना-माना डिश है और हमारे यहाँ ओडियन इसे कहते हैं अम्बुले चारू। तो इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको पहले एक पतीले में लेना है फनेल सीड्स एंड मस्टर्ड सीड्स, फिर डालना है अनियन और ग्रीन चिलीज। उसके बाद आपको ऑयल डालना है, नहीं तो इधर उधर दीवार पे छिटक जाता है इसीलिए। उसके बाद आपको डालना है पानी। पानी जब उबल जाए आपको डालना है शुगर और सल्ट। सल्ट ज़्यादा नहीं डालना है, टेस्ट के हिसाब से ही डालना है। फिर उसको अच्छे से थोड़ी देर पकाना है, उबलने देना है। फिर आपको डालना है फेमस, मतलब जान ऑफ द डिश, अम्बुला। और आपको जितना चाहिए, जितने लोगों के लिए बना रहे हैं आप उतना डाल देना। मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ तो 4 लोगों के लिए डाल दिया। उसके बाद आप इसे सूप की तरह भी पी सकते हो या फिर चावल के साथ भी खा सकते हो। बाय।